अभी बाहर खेल रहे हैं, अंदर वापस लेके आते हैं, इनके आने का टाइम हो चुका है, शाम हो चुकी है। अभी बिल्ला भी आया था बट मेरे पास ही था। दोस्तों ये कुछ सेटअप हो गया है सर्दी के हवाले से। बस ये इनके अंडे की जगह है, यहाँ पे अंडे देती हैं ये। और ये मैंने आज जैसी जुगाड़ करके इनका बना दिया है, ये देख सकते हो आप, केज फुल गर्म, ताकि ये आराम से सर्दी से बच के रह सकें रात में। और अगर आप भी सर परिंदों से प्यार करते हैं तो जल्दी से लाइक कर दें, ये बिल्कुल फ्री है।